कभी सोचा कि उंगलियां चटकाने पर जो साउंड निकलता है वो कैसे निकलता है और दोबारा ऐसा करने पर क्यों नहीं निकलता है? दरअसल हमारे हड्डियों के जॉइंट के बीच एक फ्लूइड होता है जिसे सिनोनियम फ्लूइड कहते हैं, जिसके अंदर बहुत से गैसेस होते हैं और जब हम अपने उंगलियों को खींचते हैं तो बीच में लो प्रेशर जोन क्रिएट हो जाता है। वैसे ही जैसे कि सोडा के बोतल को खोलने पर उसमें बुलबुले बनने लगते हैं, फिर आसपास के लिक्विड के प्रेशर के कारण बबल फटते हैं और ऐसे पॉप का साउंड निकलता है। ये साउंड दोबारा इसलिए नहीं निकलता है क्योंकि ये बबल फटने के बाद लिक्विड में फैल जाते हैं, जिससे लिक्विड में फिर से डिसॉल्व होने में 20 मिनट का समय लग जाता है। जिसके बाद आप ट्राई करोगे तो ये साउंड फिर से निकलेगा।